वेलकम टू माय चैनल एनजी राइडर। आज आम आसी पहुँचीचु एनएच पाखु 15-16 किलोमीटर हम खिरकुणा ग्राम पंचायत रे। से मुझे गोटे कम देखिली बहुत सुंदर होती मंदिर अच्छी पोखरी अच्छी जोटा कि मो वीडियो कर देखिपारे। आसतु जा आम मंदिर भितर को गोटे ये शिवंर मंदिर अच्छी महादेव मंदिर आउ तारिणी माँ मंदिर अच्छी। चलते मंदिर भितर को आम प्रवेश करवा देखा मंदिर केते सुंदर होती। वंदे पशुनापति वंदे सूर्योत्संकवन्यनं वंदे मुकुंद प्रियं वंदे भक्तजनाश्रयं वरदं वंदे शिवं शंकरं। ओम नमः शिवाय। प्रभु